ओ चंपा जल्दी आओ, तुम्हें मैं बहुत अच्छी चीज दिखाता हूँ। क्या हो गया कल्लू, इतना चिल्ला क्यों रहा है? चंपा ऊपर छत पे बहुत सारे पक्षी हैं। सच में कल्लू, मैं भी देख के आती हूँ। हाँ जल्दी जल्दी जाओ, नहीं तो सारे पक्षी उड़ जाएंगे। अरे ये क्या, यहाँ पे तो मुझे एक भी पक्षी नहीं दिख रहा है। लगता है कल्लू ने मुझे उल्लू बना दिया। ये सीढ़ी कहाँ पे चली गई? जल्दी से भाग लेता हूँ, नहीं तो चंपा मुझे बाद में जाने नहीं देगी। ये कल्लू मुझे छत पे चढ़ा के कहाँ जा रहा है? अरे भागते भागते बहुत दूर आ गया। आप चंगू मंगू के पास फोन कर लेता हूँ। हेलो चंगू मंगू, जल्दी आ जाओ, दारू पार्टी करते हैं। हम आ रहे हैं कल्लू। चंपा को उल्लू बना के बहुत मजा आया।